असम में भारी बारिश के बाद आई बाढ़ से स्थिति खतरनाक हो गई है। राज्यों के 13 जिलों के करीब 3.5 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। पिछले कुछ दिनों से असम के लोगों का भारी बारिश के बाद आई बाढ़ से बुरा हाल है। ब्रह्मपुत्र समेत करीब 10 नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। सोमवार को लखीमपुर जिले में एक 2 साल की बच्ची बाढ़ के पानी में बह गई। बाढ़ के चलते लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे मतलब देखा जाए तो 7-8 गांव मतलब हो चुका है। उधर देखेंगे तो उधर भी बहुत सारे गांव में अभी फ्लड पूरा होता है। वो स्टूडेंट का बहुत प्रॉब्लम होता है। इधर में थोड़ा प्रॉब्लम नहीं होने से भी पहाड़ है तो पहाड़ में जा सकता है, लेकिन उधर कोई सुविधा ही नहीं है। लखीमपुर, गोलाघाट, जोरहाट, कचहर, धीमाजी, विश्वनाथ, करीमगंज, सोनितपुर, दारांग, मझूली, बारपेटा और नगांव जिले के 740 गांवों में बाढ़ का असर है। सबसे ज्यादा हालात खराब करीमगंज जिले में है, जहां 200 गांव के करीब 2 लाख लोग इससे प्रभावित हुए हैं। साथ ही लखीमपुर जिले में भी 150 गांव के करीब 1 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। बाढ़ से खेतों में लगी फसल को भी काफी नुकसान पहुंचा है। अब तक 21,000 से अधिक लोगों को 66 सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। राहत और बचाव कार्य अभी भी जारी है और प्रशासन ने 145 रिलीफ कैंप खोले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, गो न्यूज़।